ये मंदिर पहले ही बता देता है आने वाली है बारिश। वैज्ञानिक भी आज तक नहीं जान पाए रहस्य। भारत में ऐसे कई मंदिर हैं जो अपने साथ कई रहस्य समेटे हुए हैं। ऐसा ही एक मंदिर उत्तर प्रदेश के कानपुर में है जो बारिश की सटीक भविष्यवाणी करता है। कहते हैं कि अगर बारिश होने वाली हो तो इस मंदिर की छत चिलचिलाती धूप में भी टपकने लगती है और बारिश की शुरुआत होते ही इसकी छत से पानी टपकना बंद हो जाता है। यह मंदिर कानपुर के भीतरगांव विकास खंड से ठीक 3 किलोमीटर की दूरी पर स्थित बेहटा गांव में है। यह भगवान जगन्नाथ के अति प्राचीन मंदिरों में से एक है। मंदिर में भगवान जगन्नाथ, बलदाऊ और सुभद्रा की काले चिकने पत्थरों की मूर्तियां विराजमान हैं। प्रांगण में सूर्य देव और पद्मनाभम की मूर्तियां भी हैं। जगन्नाथ पुरी की तरह इस गांव में भी स्थानीय लोगों द्वारा भगवान जगन्नाथ की यात्रा निकाली जाती है। लोगों की आस्था मंदिर के साथ गहरे से जुड़ी है। लोग दर्शन करने के लिए आते रहते हैं। यहाँ के लोग बताते हैं कि बारिश होने के 6-7 दिन पहले मंदिर की छत से पानी की बूंदें टपकने लगती हैं। इतना ही नहीं, वो बताते हैं कि जिस आकार की बूंदें टपकती हैं, उसी आधार पर बारिश भी होती है। इसमें हैरान करने वाली बात यह है कि यहाँ जैसे ही बारिश शुरू होती है, मंदिर की छत अंदर से पूरी तरह सूख जाती है।